क्या नाम है आपका स्कूल का? मेरे स्कूल का नाम है बलदेव तिवारी आदर्श मध्य विद्यालय कामतटोला तिरुपति भागलपुर बिहार। बच्चे बड़ा स्कूल में खुश नज़र आ रहे हैं। हाँ जी हाँ, आज खुश क्यों नहीं होंगे। आज सुरक्षित शनिवार है और बैगलेस डे है। बच्चे को किताब कॉपी लेके स्कूल आना नहीं, बच्चे खेलने के लिए और गतिविधि के माध्यम से बच्चे खेल खेल में अपनी पढ़ाई की सारी ज़रूरतों को पूरा कर लेते हैं। सरकार की योजना है ये कि बच्चे शनिवार को बगैर पुस्तक के और बाइक के आएंगे। और इसमें आज सुरक्षित शनिवार के तहत दिसंबर महीना का जो प्रथम शनिवार है, इसमें बच्चों को निमोनिया के बारे में, सर्दी जुकाम खांसी के बारे में, आपका जो है आँखों में जलन, त्वचा रोग और चेचक के संबंध में बच्चों को बताया गया। यहाँ बच्चों ने सीखा अभी नहीं करके कि बच्चों ने सीखा कि चेचक कोई भगवती मैया नहीं है, वो कि बीमारी है, उसके लिए टीके निकले हैं, टीके लगाए जाते हैं। साथ ही डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो हमारे प्रथम राष्ट्रपति हैं भारत के, उनकी भी जयंती यहाँ पर धूमधाम से मनाई जा रही है। इसीलिए बच्चे स्वाभाविक है काफ़ी खुश होंगे। सभी लोगों ने माल्यार्पण पुष्पांजलि किया। हमारे प्रधानाध्यापक महोदय और सभी शिक्षकों का काफ़ी सहयोग है। आपका क्या नाम है? मेरा नाम, मैं फोकल शिक्षक हूँ। मुझे शिवनाथ रविदास कहते हैं उर्फ चहकनाथ भागलपुरी। धन्यवाद। इसी बीच एक लड़का है, सुरक्षित शनिवार के तहत उसको बताया गया है शिवनाथ रविदास फोकल शिक्षक के द्वारा हमने वो डॉक्टर को बुलाया। अभी डॉक्टर उधर जाओ। जैसे डॉक्टर साहब को बुलाने गए, कहते झाड़ फूक में नहीं आना है। डॉक्टर विष्णु कुमार पहुंच चुका है सुविधा देने के लिए। हेलो, ये डॉक्टर साहब, क्या ये बीमारी है कि कोई दूसरा बीमारी है? तो लोग झूठ में से झाड़ फूक के चक्कर में है क्या? ये झाड़ फूक का जो चक्कर है ये सही है नहीं, ये बीमारी है ना जी सर। इसका सुई देंगे, दवाई देंगे, ठीक हो जाएगा। ये भगत लोग जो झगड़ा कर रहे हैं कि नहीं इसको बीमारी हुए झाड़ रहे हैं। उठिए ना भाई। अब देखिए दोनों लोग घर वाले लड़ रहे हैं। अरे अरे बड़ी विडम्बना है। घर वाले कहते हैं कि नहीं झाड़ फूक करेंगे और बगल वाला लड़का कहता है कि नहीं ये इसको बीमारी है। देखिए यहाँ पर सुई दिया जा रहा है। आप देखिए ये लड़का उठ के बैठ गया। जैसे सुई पड़ी, दवाई पड़ी, ये लड़का उठ के बैठ गया। ताली बजाइए इसको। आदर्श मध्य विद्यालय कामतटोला तिरुपति भागलपुर के प्रांगण में सुरक्षित शनिवार के तहत आप लोगों को सर्दी जुकाम, निमोनिया, चेचक, खांसी, इनसे होने वाली परेशानी और बचाव हम लोगों ने क्या देखा? भारत में प्रति 1 मिनट में 2 बच्चे निमोनिया के कारण मर जाते हैं और चेचक को हम लोग छोटी माता, बड़ी माता समझ लेते हैं, भगवती माँ समझते हैं। ये रोग है, त्वचा रोग है। साफ सफाई नहीं करने के कारण ये बीमारी होती है। इसीलिए हमें इसका उपचार, चिकित्सा जो मेडिकल उपचार है उसको करना चाहिए, न कि झाड़ फूक के चक्कर में रहना चाहिए।